अस्सलाम वालेकुम, हाउ आर यू? टुडे आवर लेक्चर विल बी अबाउट फिट थ्योरीज एंड रिक्रूटमेंट एंड सिलेक्शन. सो टुडे वी विल लर्न हाउ द फिट थ्योरीज आर इम्पॉर्टेंट फॉर द रिक्रूटमेंट सिलेक्शन प्रोसीजर. वी ऑल नो दैट द प्राइम ऑब्जेक्टिव ऑफ इफेक्टिव रिक्रूटमेंट सिलेक्शन प्रोसीजर इज टू फाइंड आउट राइट पर्सन फॉर द राइट जॉब. So whenever we say that we have to find out right person for the right job, so it means there are two things which are to be considered. First, the person and then the job, or vice versa. You may give an importance to the job. Basically, organizations have to give the importance to the job, and they have to find out the person which fits well to the requirement of the job. So the fit theory basically imply that we have to identify the person with the matching characteristics, the person with the requisite abilities, skills and attitudes which fulfill the basic requirement of the job. So in fit theories, there are multiple aspects, say for example person environment fit and person job fit and some other aspects which we will discuss in today's lecture. In first section of the lecture, we will discuss what are these theories and what are the operational definitions of these theories, and how then we will discuss how these theories are utilized in the process of recruitment and selection. So this is important to understand that how the recruitment and selection may be made so much effective that it results in the outcomes which yield better results in terms of employees' performance, employees' requisite attitudes in the organizations, and the fulfillment of organizational objectives. So let us start. The summary of this lecture should be to understand that there are three basic principles of person environment fit theory. Number one, a person and the environment together predict human behavior better than each of them does separately. It means that we have to understand that the person and environment both are equally important for the human behavior, because if the person have requisite skills and but that person does not receive the support from the environment, then it means he or she may not be able to display the requisite behaviors in the organization. So the environment must supplement or complement the persons in order to energize him and to enable him or her to produce results which are as per the requirement of the organization. B, outcomes are most optimal when the personal attributes, for example the needs and values, and the environmental attributes, for example the supplies and the values, are compatible irrespective of whether these attributes are rated as low, medium or high. So these things we will understand better in the later slides. And there are two aspects. First are the personal attributes. In today's lecture, we will refer to the P. And then there are the environmental attributes. In this lecture, we will sometime refer it as an E attributes. So there are some needs and there are some supplies. What are the needs? The needs which need reflect the requirement of the people. What people need from the organization in terms of say for example why you join the organization. There are some needs which you want to satisfy while joining the organizations, and what do the environment do, what do the organizations do, what do the supervisors in the organizations do. They supply something, they provide some benefits, they provide some there's some conditions, the situations which either hamper or
some time supplement or the complement the human performance at the workplace, right? C is the direction of the misfit between the person and the environment does not matter. Okay, so you must know that three things which will govern today's lecture. So the person environment fit is much important. Okay, to understand and to predict the human behavior. Secondly, and there is need to understand what are the offering by the people and what are the offerings by the organizations. Okay. So as we discussed earlier, we have to find out and we have to create a fit in the jobs. We have to create a fit between the personal requirements and the job requirements. So people exert substantial time and effort in seeking a suitable job. That is a job that matches their qualification, fulfill their specific needs, and meets their goals and values. Okay. In a similar vein, organizations spend a substantial effort on selecting applicants who fit and the job, and are socializing newcomers so as to create a fit with the organization environment. So it means that there is a requirement by the people who join the organization, and they before joining the organization or before deciding to join the organization, they have to compare themselves. Either they match or their skills, their qualifications, and their interests and their attitudes and their specific needs match the organizational goals or not, and these qualifications match the requirement of the job or not. So because firstly the people also want to create a fit between what they are offering and what they expect from the organization. In the similar way, organization also try to identify the people who fit their requirements. Okay, so the demand for the fit, demand for the match is from the both sides, both the P and the environment, both the persons and the organizations as well. So they have to match or the fit the requirements with the requirement of the job. So in order to understand more about the fit theory, we start from the person environment fit. Okay, the person environment fit is basically the compatibility between the individuals and their environment. People have an innate need to fit the environment and to seek out the environment that match their own characteristics. ये है कि लोग जो हैं वो क्या करते हैं, लोग चाहते हैं कि हम जो है वो एक ऐसी ऑर्गेनाइजेशन को ज्वाइन करें जो कि हमारी रिक्वायरमेंट को पूरा करे, और इसी तरीके से वो अपने आप को जो है वो बदलते एनवायरनमेंट के साथ साथ जो है वो बदलने की कोशिश करते हैं. ठीक है, जो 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 रिक्वायरमेंट्स तब्दील होती रहती हैं तो लोग भी अपने आप को क्या करते हैं, अपने आप को उस उन रिक्वायरमेंट्स के मुताबिक जो है वो तब्दील करते हैं. तो ये एक जो अटेम्प्ट, दिस इज एन अटेम्प्ट टू क्रिएट अ फिट, टू क्रिएट अ मैच बिटवीन व्हाट ऑर्गेनाइजेशन रिक्वायर एंड व्हाट यू हैव टू डू. ओके, द ऑर्गेनाइजेशन साइकोलॉजी लिटरेचर रिफर्स टू फिट एज अ डिग्री टू व्हिच इंडिविजुअल एंड ऑर्गेनाइजेशन एट्रीब्यूट्स आर कंपेटेबल. सो फिट कैन टेक टू फॉर्म्स, सप्लीमेंट्री फिट एंड द कॉम्प्लीमेंट्री फिट. सो व्हाट आर द सप्लीमेंट्री एंड द कॉम्प्लीमेंट्री फिट? इन वर्क कॉन्टेक्स्ट फिट इंक्लूड्स अ वाइड रेंज ऑफ फिट कॉन्सेप्ट्स. So the complementary fit include the fit between the person and the vocation. Okay, so normally we say the PV fit, the person and vocation fit, the congruence between individual vocational interest and vocational characteristics. Vocation kya hai ki jo aapki aapka jo pesha hai, occupation hai, theek hai, uske sath aapka fit kya hai. Yani aap dekhein, agar aap koi bhi job jo hai wo select karna chahenge to aapke kaun si job select karenge? वो जो आप जिसके बारे में आपके पास इंटरेस्ट हो, जिसमें आपका इंटरेस्ट हो, जो आपको पसंद हो. ठीक है, मिसाल के तौर पे एक बंदा म्यूजिशियन बनना चाहता है, वो बंदा जिसका म्यूजिक में इंटरेस्ट हो, वो बंदा जिसके
जिसके लिरिक्स भी अच्छे हों, वो बंदा जो है म्यूजिक को अच्छा भी समझता हो, ठीक है, जिसकी उसके पर कमांड भी हो, जो उसको टाइम भी देना चाहता है, तो वो ही म्यूजिशियन बनेगा, ठीक है। और फिर जो एक अच्छे म्यूजिशियन में जो खूबियां होती हैं, वो बंदा अपने अंदर वो खूबियां या तो समझता है कि मौजूद हैं, या वो पैदा करने की कोशिश करता है, ठीक है, या उसकी जो सेल्फ एफिकेसी लेवल है वो इतनी हाई है, वो समझता है कि मैं अगर सीखना चाहूँ तो मैं सीख लूंगा, ठीक है। अगर एक ऐसा बंदा जिसकी आवाज़ फटी हुई है, ठीक है, और वो कहे जी मैं तो बहुत बड़ा फनकार बनना चाहता हूँ, तो वो तो शायद उसकी वो नहीं बन सकता, ठीक है। तो बात यह है कि कुछ रिक्वायरमेंट ऐसी हैं जो कि एक जॉब की रिक्वायरमेंट है, एक वोकेशन की रिक्वायरमेंट है, उसके लिए क्या करेक्टरिस्टिक्स होने चाहिए, ठीक है। तो एक म्यूजिशियन के लिए क्या करेक्टरिस्टिक्स होने चाहिए, और ये बताएं आप जवाब के जी, क्या एक एक म्यूजिशियन जो है और एक जो फनकार है, जो उसमें क्या करेक्टरिस्टिक्स होने चाहिए, आप बताएं थोड़े से हमें। तो जब मैंने म्यूजिक यार तो क्या मैं सर म्यूजिक के समझे हो जो तो ठीक अलग है, अलग म्यूजिक बंद की जो समझो जी अंग्रेजी बेहो, अच्छे ठीक तो पॉप अच्छे तो क्लासिकल अच्छे तो उन्होंने तो मन समझे नहीं है बेहो, ये वोकलिस्ट अलग होता है सिंगर अलग होता है लिरिसिस्ट अलग होता है सही है तो उनमें अलग अलग कैटेगरीज अच्छे होते हैं अगर वो सिंगर सिंगर में कैटेगरी करे तो उदम खपन, सर सिंगर के जो को है ना म्यूजिक से बस सिंगर ना कोनो बैकग्राउंड सिंगर हुंदो है जो ठीक कैरेटी है, सा गदंदो है बियो जो को सिंगर हुंदो जो को ऑर्केस्ट्रिक सिंगर हुंदो है जो खास कर जो को जैम कंदो पान एक्यूस्टिक सेमी ऑर्केस्ट्रिक गिटार सा का सो तां समझो ना, छा हर मानू जेके बस असा दिसू बाम पकड़े असा उनके सिंगर ठायूं ठाए सकूं दा, नहीं ना था चाहे तो गोनो के ठीक है। तो उसके लिए जरूरी है कि उस बंदे के अंदर सिंगिंग के से रिलेटेड जो है वो करेक्टरिस्टिक्स होने चाहिए, ऐसे ही है। तो अगर हम समझेंगे एक सिंगिंग एक जॉब है या एक वोकेशन है, और आपका एक हॉबी है जो भी आप उसको कहें, मगर उसकी अपनी करेक्टरिस्टिक्स हैं, भाई सिंगिंग की जॉब के लिए या सिंगिंग के वोकेशन या सिंगिंग के प्रोफेशन के लिए आपको आपके अंदर कौन सी खूबियाँ होनी चाहिए, आए वो फिर आपके आपके अंदर है या नहीं है, फिर आप एक बंदा जो है उसमें वो इंटरेस्ट है, उसमें वो एबिलिटीज हैं, ठीक है, उसके अंदर वो स्किल्स हैं, ठीक है, और अगर वो हैं तो इसका मतलब है कि ये जो दो चीज़ें हैं उनके दरमियान में एक फिट क्रिएट हो गया, और फिर वो बंदा जो है उसके लिए चांसेस हैं कि वो अच्छा एक सिंगर जो है वो बन सकता है, ठीक है। यही बात वोकेशन से हट के फिर जॉब के हवाले से है कि ऑर्गेनाइजेशन के अंदर जो मुख्य किस्म की जॉब्स हैं उसके लिए भी हम कहते हैं जी कि फिट होना चाहिए, वो दैट इज अ पर्सन जॉब फिट, अ फिट बिटवीन इंडिविजुअल एबिलिटीज एंड नीड्स एंड द डिमांड एंड सप्लाईज ऑफ द जॉब, ओके। ये देखें, दो मैंने कहा ना कि दो पार्टीज हैं, ठीक है, एक पार्टी कौन सी है पर्सन, और एक पार्टी कौन सी है एनवायरनमेंट, एक पार्टी कौन सी है पर्सन, एक पार्टी है ऑर्गेनाइजेशन, एक पार्टी कौन सी है पर्सन, एक पार्टी जो है वो कौन सी है जॉब, सही है। तो दो पार्टीज इसके अंदर इन्वॉल्व इन्वॉल्व हैं। अब पर्सन क्या करता है, वो अपनी दो चीज़ों को कंपेयर करता है, उसकी एबिलिटीज को और उसकी नीड्स को, ठीक है, और एबिलिटीज बेसिकली क्या है कि व्हाट यू हैव, व्हाट ऑफरिंग यू हैव, व्हाट कैन यू ऑफर, ओके, व्हाट सॉर्ट ऑफ स्ट्रेंथ्स यू हैव, नीड्स क्या है, व्हाट यू एक्सपेक्ट अदर्स टू डू, ठीक है, व्हाट आउटकम्स यू नीड, व्हाट आउटकम्स यू एक्सपेक्ट फ्रॉम द ऑर्गेनाइजेशन, व्हाट सॉर्ट ऑफ बेनिफिट यू वॉन्ट टू अचीव फ्रॉम अ पर्टिकुलर जॉब और फ्रॉम पर्टिकुलर वर्क या फ्रॉम पर्टिकुलर सेटिंग, ओके। सो दीज आर टू थिंग्स विच आर एट द पर्सन लेवल, एंड वाट इज दी बेसिकली टू एस्पेक्ट्स ऑफ द जॉब, दे आइदर डिमांड समथिंग एंड दे आल्सो सप्लाई समथिंग, वाट आर देयर डिमांड्स, देयर डिमांड्स आर बेसिकली देयर नीड्स, द नीड्स ऑफ द जॉब, द रिक्वायरमेंट ऑफ द जॉब, ओके। सो वाट माई जॉब रिक्वायर्स, माई जॉब रिक्वायर्स दैट आई शुड टीच सर्टेन यू नो द नंबर ऑफ कोर्सेज एंड पर वीक, एंड आई हैव टू डिवोट सर्टेन टाइम पीरियड पर वीक, ठीक है, एंड आई हैव टू डिवोट माई एनर्जीज इन द रिसर्च टीचिंग एंड एट्सेट्रा एट्सेट्रा, ओके। सो दीज आर द डिमांड्स व्हिच आर फ्रॉम माई एम्प्लॉयर, ओके। सो व्हाट डू यू मीन बाय द सप्लाईज ऑफ द जॉब, सप्लाईज ऑफ द जॉब आर द ऑफर्ड बाय द ऑफरिंग्स
which are offered by the job, okay, in terms of the rewards, in terms of the benefit, in terms of the compensation, okay, in terms of the recognition. So these are basically the supplies of the job. मतलब ये है कि बंदा जो है वो क्या लेके आता है अपने पास स्किल्स एंड एबिलिटीज लेके आता है, और वो स्किल्स एंड एबिलिटीज जो ऑफर करता है तो वो क्यों ऑफर करता है, कि ही और शी हैज सम सॉर्ट ऑफ द नीड्स व्हिच दैट पर्सन वांट्स टू सेटिस्फाई, ओके। और फिर जब आप जॉब को ज्वाइन करते हैं तो जॉब भी आपको कुछ ना कुछ देता है, मगर उससे उसके मुकाबले में कुछ ना कुछ आपसे लेता है। जो चीज़ें लेता है दैट इज द डिमांड, जो चीज़ वो ऑफर करता है दैट आर द सप्लाइज। सो वी हैव टू क्रिएट अ फिट बिटवीन दीज थिंग्स। ये नहीं है कि आपके पास जो है आपकी नीड्स बहुत हाई हैं जबकि आपके अंदर वो एबिलिटीज ही नहीं है, ठीक है। फिर आप ऑर्गेनाइजेशन की जो कुछ डिमांड्स हैं, ऑर्गेनाइजेशन डिमांड तो करें मगर उसके साथ कुछ जो है वो चीज़ें प्रोवाइड ना करें, इन लोगों को सपोर्ट प्रोवाइड ना करें, तो फिर ये भी एक किस्म का मिसफिट क्रिएट होगा। फिर कुछ फिट ऐसे हैं जो कि सप्लीमेंट्री फिट्स होते हैं, ठीक है, जो कि सप्लीमेंट करते हैं और जो कि इन्वायरमेंट के साथ या जनरल लेवल के साथ लिंक करते हैं, ठीक है, या जो जनरल कंडीशंस को जो है वो रिफ्लेक्ट करते हैं। वो जो सप्लीमेंट्री फिट्स हैं बेसिकली द पर्सन ऑर्गेनाइजेशन फिट, पर्सन टीम फिट एंड पर्सन सुपरवाइजर फिट। यानी बंदा जो है न सिर्फ अपने वोकेशन और अपनी जॉब के साथ फिट होना चाहिए, यानी उसके साथ मैचिंग होना चाहिए, मगर बंदा जो है ऑर्गेनाइजेशन के एनवायरनमेंट के साथ भी उसे जो है एक मैच क्रिएट करना पड़ता है, एक फिट क्रिएट करना पड़ता है। और फिर जिस टीम में जिन लोगों के साथ वो रह रहा है, जिन कोवर्कर्स के साथ वो काम कर रहा है, उनके साथ भी उसने एक मैच और एक किस्म का फिट डेवलप करना है। और उसके साथ अपने जो बॉस हैं, अपने सुपरवाइजर हैं और अपने जो लीडर हैं, अपने मैनेजर हैं, अपने जो सीनियर्स हैं, उनके साथ भी उसने एक फिट जो है वो क्रिएट करना है, सही है। तो ये एक यानी कि एक जनरल लेवल का की एबिलिटी को जाहिर करता है जिसके तहत एक बंदा जो है अपने आप को ऑर्गेनाइजेशन के साथ फिट कर, मतलब बाद बात एक बंदा ऐसा है जो अपना काम सही करता है और बिल्कुल वो टेक्निकल उसमें स्किल्स भी मौजूद हैं और अपना काम भी कर रहा है, मगर बात क्या है कि वो सुपरवाइज इंटरपर्सनल रिलेशंस में वो बेहतर नहीं है, यानी एक टीम के साथ काम करने में जो है वो उतना बेहतर नहीं है, ठीक है। लोगों के साथ जो है जो उसके अंदर सोशल स्किल्स हैं वो मौजूद नहीं है, और जो इंटरपर्सनल लेवल पे वो फेल हो जाता है, ठीक है, लोगों को मोटिवेट नहीं कर पाता, या अपना जो काम है और वो उस काम के लिए जो एक सपोर्ट उसने लेनी होती है वो नहीं ले पाता। तो इसका मतलब यह है कि वो बंदा फिर क्या हो जाएगा, उसको कोवर्कर सपोर्ट नहीं मिलेगी, उसको सुपरवाइजर सपोर्ट नहीं मिलेगी, उसको ऑर्गेनाइजेशन सपोर्ट नहीं मिलेगी, तो वो अल्टीमेटली ही विल एंड बाय विदड्रॉइंग द ऑर्गेनाइजेशन, ओके, और वो ऑर्गेनाइजेशन को छोड़ के चला जाएगा। तो इसलिए ये तीन और भी फिट हैं जो कुछ सप्लीमेंट करते हैं, फिट बिटवीन इंडिविजुअल एंड ऑर्गेनाइजेशनल वैल्यूज, अ फिट बिटवीन द इंडिविजुअल एट्रीब्यूट्स एंड दोज ऑफ द वर्क ग्रुप, एंड द फिट बिटवीन द इंडिविजुअल एट्रीब्यूट्स एंड दोज ऑफ द सुपरवाइजर। ओके, सो वी विल डिस्कस दीज फिट्स इन डिटेल। पर्सन वोकेशन फिट, द थ्योरी ऑफ vocational personality types which are provided by the Holland 1985 argues that individuals are drawn to work environment in which they can express their interests. This theory distinguishes six personality profiles of the individuals and job. So they provided the six, they said that there are six basically the personality types: the realistic, investigative, artistic, social, enterprising and conventional. So realistic jo log hain वो आप समझें कि जो ऑब्जेक्टिव टाइप के जो वर्क हैं उनमें ज़्यादा बेहतर तरीके से काम कर सकते हैं, जिस तरह मिसाल के तौर पर जो है वो स्टेटिस्टिशियन वगैरह जो हैं वो बेहतर बन सकते हैं। इन्वेस्टिगेटिव वो हैं जिनके अंदर एक थ्रस्ट फॉर न्यू नॉलेज ज़्यादा होती है, ठीक है, और वो बेहतर तरीके से चीज़ों को एक्सप्लोर करते हैं, रिसर्च ओरिएंटेड काम वो बेहतर तरीके से कर सकते हैं। कुछ लोग आर्टिस्टिक हैं जो कि यूनिक काम कर सकते हैं, ठीक है, न्यू इन्वेंशन वो क्रिएट कर सकते हैं। जो सोशल जो पर्सनैलिटी के लोग हैं वो इंटरपर्सनल रिलेशनशिप पे हाई होते हैं, ये लीडरशिप रोल और क्या नाम है सुपरवाइजरी रोल में ये ज़्यादा बेहतर परफॉर्म करते हैं। इंटरप्राइजिंग जो पर्सनैलिटी के लोग हैं वो भी आप समझें कि ज़्यादा डिसिप्लिन लोग होते हैं और ये ब्यूरोक्रेटिक इन्वायरमेंट में ज़्यादा बेहतर तरीके से काम कर पाते हैं। और कन्वेंशनल लोग वो हैं जो कि
फॉलो करते हैं, एक अच्छे फॉलोअर हैं और वो ऑर्गेनाइजेशन पॉलिसीज और इनके ऊपर जो है ज़्यादा बेहतर तरीके से जो है वो काम कर सकते हैं। ठीक है, तो हालांकि इसकी डिटेल जो है वो मौजूद है, आपको तो मजीद पढ़ लीजिएगा, मगर बात यह है कि अगर उसका पर्सनल वोकेशन फिट के हवाले से जो रिसर्च है वो कहती है कि देयर आर मिक्स फाइंडिंग्स। ओके, और उसके हवाले से यह कि सेटिस्फेक्शन और परफॉर्मेंस के हवाले से जो इंडिविजुअल आउटकम्स हैं और फाइंडिंग्स जो है वो मिक्सड हैं, कि बास के लिए जो है वो ज़्यादा सपोर्टिव है और बास के लिए ज़्यादा सपोर्टिव नहीं है। उसकी वजह भी यही है, एक एक रीज़न जो है मिक्स फाइंडिंग्स का वो यही है कि वोकेशनल जो ये जो थ्योरी है ये कहती है हर वोकेशन के लिए एक पर्टिकुलर जो टाइप है पर्सनैलिटी का वही ज़्यादा इफेक्टिव है और दूसरा शायद इफेक्टिव ना हो। ठीक है, जिस तरह मिसाल के तौर पर आप देखें कि जो सोशल डायमेंशन है वो ज़्यादा इफेक्टिव होगा जब इंटरपर्सनल रिलेशनशिप के ऊपर आप किसी बंदे की परफॉर्मेंस से उसके पर्सपेक्टिव में मेयर करें। ठीक है, और तो उस हिसाब से ये सोशल जो पर्सनैलिटी का डायमेंशन है वो ज़्यादा रिलेवेंट होगा। पीवी फिट एंड जॉब सेटिस्फेक्शन, मतलब पीवी फिट जो है वो बुनियादी तौर पर जॉब सेटिस्फेक्शन को क्रिएट करता है। ठीक है, और कुछ ऐसी हैं जो कि कहते हैं कि बुनियादी तौर पर एक फाइंडिंग्स हैं और मेटा एनालिटिक फाइंडिंग्स हैं, वो कहते हैं जी कि पीवी फिट और जॉब सेटिस्फेक्शन के का जो लिंक है वो सिग्निफिकेंट नहीं है। ठीक है, एंड पीवी फिट मैटर्स फॉर सम बट नॉट ऑल वोकेशनल पर्सनलिटी टाइप, जिसमें मैंने पूछा होता देर माइट बी ए पॉजिटिव फॉर सोशल बट नॉट सिग्निफिकेंट फॉर रियलिस्टिक और अदर टाइप ऑफ पर्सनलिटी। ओके, इन रिलेशन टू द पीवी फिट एंड द परफॉर्मेंस, पीवी फिट रिलेट मॉडरेटली पॉजिटिवली टू टास्क परफॉर्मेंस एंड ऑर्गेनाइजेशन सिटीजनशिप बिहेवियर्स एंड निगेटिवली टू काउंटर प्रोडक्टिव वर्क बिहेवियर्स। देर आर सम रिसर्च विच आई हैव रेफर्ड हियर, दो रिसर्च आर्गू दैट द पीवी फिट बेसिकली हैव अ पॉजिटिव रिलेशनशिप विद द टास्क परफॉर्मेंस। पॉजिटिव रिलेशनशिप को यूँ समझें कि जब हम कहते हैं कि दो वेरिएबल्स के दरमियान में पॉजिटिव रिलेशनशिप है, तो इसका मतलब है अगर एक को आप इंक्रीज करेंगे तो दूसरा भी इंक्रीज होगा, और एक हाई होगा तो दूसरा भी हाई होगा। यानी पॉजिटिव से मुराद है उनकी जो जो दोनों की मूवमेंट है वो सिमिलर डायरेक्शन में है। ठीक है, सेम डायरेक्शन में है। मिसाल के तौर पर अगर पी वी फिट हाई है तो फिर परफॉर्मेंस जो है वो भी क्या होगी, हाई होगी। ठीक है, नेक्स्ट इज पर्सन ऑर्गेनाइजेशन फिट। तो पर्सन ऑर्गेनाइजेशन फिट इज जनरली एस्टेब्लिश्ड बाय द कंपेयरिंग पर्सनल वैल्यूज विद दोज ऑफ द ऑर्गेनाइजेशन। ओके, तो व्हाट आर द पर्सनल वैल्यूज, दीज आर द एब्स्ट्रैक्ट बिलीव्स अबाउट डिजायरेबल ट्रांस सिचुएशनल गोल्स दैट सर्व एज गाइडिंग प्रिंसिपल इन पीपल्स लाइफ। ओके, वैल्यूज आर बेसिकली सेंट्रल टू इंडिविजुअल सेल्फ कॉन्सेप्ट्स एंड आर रिलेटिवली स्टेबल अक्रॉस सिचुएशंस एंड ओवर टाइम and these values direct attitudes and behavior. At the organization level, values are basic assumptions that are central to an organization's culture. Values fit was found to be relatively strongly related to job attitudes, less strongly related to the contextual performance, and only marginally related to overall and task performance and actual turnover. The weak relationship between value fit and performance and actual turnover tend to be mediated by the job attitude. तो पर्सन ऑर्गेनाइजेशन फिट क्या है, इट इज़ बेसिकली टू कंपेयर द वैल्यूज, द सेट ऑफ वैल्यूज अ पर्सन हैव एंड द सेट ऑफ वैल्यूज व्हिच आर पजेस्ड बाय द ऑर्गेनाइजेशन। ओके, सो वैल्यूज क्या है, वैल्यूज बुनियादी तौर पर वो बिलीफ सेगमेंट है हमारा कि हम समझ से किस चीज़ को बेहतर समझते हैं और किस चीज़ को सही नहीं समझते। ठीक है, इट इज़ बेसिकली द वैल्यूज। ओके, वैल्यूज वो हैं तो जिसके तहत हम डिसाइड करते हैं कि कौन सी चीज़ें सही हैं और कौन सी चीज़ें गलत हैं। ठीक है, ये हमारे सेल्फ कॉन्सेप्ट को जाहिर करती हैं और बुनियादी तौर पर ये वैल्यू सिस्टम जो है वो ओवरऑल टाइम पीरियड के हिसाब से मुख्तलिफ सिचुएशंस में नॉर्मली सेम रहता है। ठीक है, तो और एक हवाले से जो हमारा एटीट्यूड है और बिहेवियर है वो डिपेंड करता है वैल्यूज़ पे। एटीट्यूड क्या है, ये पॉजिटिव परसेप्शन है किसी की चीज़ के बारे में। ठीक है, कि जी हम हमारी जो फीलिंग है वो क्या है किसी चीज़ के बारे में। ठीक है, आइदर पॉजिटिव आइदर नेगेटिव। और बिहेवियर क्या है कि हम एक्चुअली करते क्या हैं, ये जो हमारे एक्शंस हैं वो बिहेवियर को रिफ्लेक्ट करते हैं। अब वैल्यू एटीट्यूड और बिहेवियर का लिंक को थोड़ा सा समझने के लिए आप ये देख लें, वैल्यू से मुराद क्या है कि हम किस चीज़ को, मिसाल के तौर पर एक बंदा ऐसा होगा
जिसके लिए जो है वो मतलब टाइम, कोई भी काम टाइम पे करना ये उसको पसंद है, और इसका बिलीफ है कि ये टाइमलीनेस की वैल्यू पे वो हाई है, ठीक है। तो वो समझता है कि जी कोई भी काम टाइम पे करना जो है वो ज़्यादा बेहतर है, और टाइम से लेट होना उसके लिए बर्दाश्त नहीं है, ठीक है। ये वैल्यू उसने एक अकायर की है या उसने डेवलप की है, ठीक है। अब जो बंदा टाइमलीनेस पे हाई होगा, यानी वो हर स्केड्यूल में और हर जो है कहीं भी अगर उसकी सेटिंग होगी तो वो टाइम पे आ जाएगा, ऐसे ही है। फिर इसका मतलब ये हुआ कि वो टाइम पे आने को मतलब बेहतर समझता है, लेट होने को बुरा समझता है, ठीक है। ये उसका एटीट्यूड है, सही है, वैल्यू उसकी ये हुई। और फिर एटीट्यूड क्या है कि एक चीज़ को वो अच्छा समझता है, दूसरी को वो बुरा समझता है, यानी टाइम पे आने को अच्छा समझता है, टाइम पे से लेट होने को वो बुरा समझता है। यानी फिर एक्चुअल बिहेवियर क्या है कि वाकई जब आप उसको कोई स्केड्यूल देते हैं, वाकई उसके लिए कोई आप उसको दावत देते हैं, या कोई भी उसके लिए अगर कोई टाइम के हवाले से कंसिडरेशन है, तो यू विल सी कि दैट पर्सन अराइव्स एट टाइम, ओके। तो ये एक लिंक है हमारा वैल्यूज का। अगर आप समझते हैं कोई बात नहीं है यार, 10 मिनट लेट होना कोई इतना इशू नहीं होता, तो इट मीन्स कि आप जो है जब भी कोई टाइम होगा तो आपके लिए ये लेट होना आपके लिए कोई मसला नहीं होगा, और फिर शायद आप माजत भी ना करें लेट आने पे, ठीक है, क्योंकि आप उसको जस्टिफाई कर रहे हैं, कोई नहीं लेट होना कोई इतना कॉमन बात है, कोई इतना इशू नहीं है, ठीक है। ये डिफरेंस होता है आपके वैल्यू एटीट्यूड और बिहेवियर का। और पर्सन टाइम फिट क्या है, ये रिफ्लेक्ट करता है जिस तरह हमने कहा सप्लीमेंट्री फिट में आता है, कि जी एक बंदे का जिस तरह हमने ऑर्गेनाइजेशन के साथ फिट की बात की, हमने जॉब के साथ फिट की बात की, तो अभी टीम के साथ फिट। टीम क्या है, एक ग्रुप ऑफ पीपल इन विच यू वर्क, ओके। और टीम की डेफिनेशन ये होती है कि टीम वो है कि जब एक बंदे की जो परफॉर्मेंस जो है वो उसकी निस्बत अगर सारे लोगों की परफॉर्मेंस को इकट्ठे किया जाए तो वो ज़्यादा हो, सही है। तो ये टीम की बात है। पर्सन टीम फिट रेफर्स टू द मैच बिटवीन द पर्सन एंड देयर इमीडिएट को वर्कर्स इन टर्म्स ऑफ डेमोग्राफिक वैल्यूज गोल्स पर्सनलिटी एंड स्किल्स। स्टडीज एग्जामिनिंग सरफेस लेवल एट्रीब्यूट्स एज डेमोग्राफिक्स इन टीम्स आर इंस्पायर्ड बाई द थ्योरीज ऑफ सोशल कैटेगराइजेशन एंड लिटरेचर ऑन टीम डाइवर्सिटी। वेयर एज दीज स्टडीज इन्वेस्टिगेटेड टीम लेवल आउटकम से फॉर टीम प्रोसेस कोहेरेंस एंड फंक्शनिंग रेदर देन इंडिविजुअल लेवल आउटकम। Studies examining deep level attributes such as goals and values are rooted in fit theory and mainly focus on predicting individual level and occasionally team level outcomes. In these studies, personal attributes, say for example goals, personality are compared with the attributes of the other team members. Okay, and person team fit was found to be moderately related to co-worker satisfaction, job attitudes, organization citizenship behavior, and somewhat more weakly related to task performance. Other factors that person team fit, for example capacities, work conditions may affect individual task performance more strongly. Okay, whenever we want to study or we want to see a team, you know that team is composed of the two or more people. Okay, so we have to differentiate the team with level of the two types of the diversity: surface level attributes आज डीप लेवल एट्रीब्यूट। ओके, सरफेस लेवल एट्रीब्यूट वो हैं जिनके तहत आप एक टीम को देखकर फौरी तौर पर जो है आइडेंटिफाई कर सकते हैं। मिसाल के तौर पर आपकी क्लास के अंदर अगर हम जब जैसे ही इंटर होते हैं तो कुछ चीज़ें हमें पता चलेंगी, और फौरी तौर पर वो ये है कि इतने गर्ल्स हैं इतने बॉयज़ हैं, ठीक है। तो जो जेंडर कंपोजिशन है किसी टीम की, ग्रुप की या ऑर्गेनाइजेशन की, वो जो डाइवर्सिटी फैक्टर्स जिसको हम कहते हैं, तो ये जो है फैक्टर्स जो हैं ब्रांच तौर पर ये सरफेस लेवल फैक्टर्स हैं जिसको जो हम इजीली असेस कर सकते हैं। उसके बाद आप कलर के हवाले से भी आइडेंटिफाई कर सकते हैं। मिसाल के तौर पर अगर आप देखते हैं जी कि ब्लैक जो एथनिसिटी के लोग कितने हैं और वाइट के कितने हैं, या आप एज के हिसाब से कर सकते हैं कि अगर आपके पास जो है एज ग्रुप के लिहाज से आपके ग्रुप के अंदर जो है वो कितनी डाइवर्सिटी है, ठीक है। तो ये सरफेस लेवल जो एट्रीब्यूट्स हैं जिनको आमतौर पर डेमोग्राफिक्स पे क्या कहा जाता है, तो इसमें क्या है कि लोग जो हैं वो कुछ थ्योरीज हैं जो कि मिसाल के तौर सोशल कैटेगराइजेशन थ्योरी। वो सोशल कैटेगराइजेशन थ्योरी क्या कहती है कि लोग जो है अपने आप को कैटेगराइज करते हैं अपने, और वो समझते हैं कि वो एक पर्टिकुलर कैटेगरी को आइडेंटिफाई करते हैं जो हाई लेवल कैटेगरी हो, और अपने आप को उसके साथ फिट करने की कोशिश करते हैं।
ठीक है। मिसाल के तौर पर एक सोशल कैटेगराइजेशन की एग्जांपल ये है कि अगर आप समझते हैं कि एक बंदा उसके पास जो है वो एक आईफोन है, तो वो अपने आप को समझता है कि मैं आईफोन होल्डर हूँ, तो मैं एक अलग से कैटेगरी के अंदर हूँ। और फिर जो बंदा जिसके पास आईफोन नहीं है, वो अपने आप को उस कैटेगरी में लाने के लिए कोशिश करता है कि वो भी आईफोन परचेज करे, या कम अज कम ये प्रज्यूम करे कि जी मेरे पास जो है वो आईफोन है, या मैं उसको लाइक नहीं करता हूँ या कुछ भी। तो ये कैटेगराइजेशन थ्योरी क्या है कि जब जिस ग्रुप को आप पसंद करते हैं, तो ये उस ग्रुप की मेंबरशिप के लिए आप मतलब आप समझें कि आप डिसाइड करते हैं, ठीक है। अगर आप समझते हैं कि एक टीम जो है वो बेहतर परफॉर्म कर रही है, तो सोशल कैटेगराइजेशन थ्योरी क्या कहेगी कि बंदा जो है चाहेगा कि मैं भी उस टीम का हिस्सा बन जाऊं, ताकि उस टीम की जो जो रेपुटेशन है और वो उसको मैं इंजॉय कर सकूँ, ठीक है। तो ये सेल्फ कैटेगराइजेशन थ्योरी है। और उसके अलावा जो डीप लेवल एट्रीब्यूट्स हैं, जिसके तहत हम समझते हैं कि लोगों को हम थोड़ा सा बड़ी कुछ कुछ कोशिश और मेहनत के बाद ही आइडेंटिफाई कर सकते हैं, दूसरे से डिफ्रेंशिएट कर सकते हैं, और वो हैं वो एट्रीब्यूट्स जो मिसाल के तौर पर जिसमें आपकी आ जाती हैं वैल्यूज़ वगैरह, ठीक है, और गोल्स आ जाते हैं, ठीक है। और उनको समझने के लिए फिट थ्योरीज का ज़्यादातर जो है वो इस्तेमाल किया गया है। और एक और चीज़ ये है कि जो सरफेस लेवल एट्रीब्यूट्स थे, और उनके हवाले से जो टीम लेवल आउटकम्स को ही आमतौर पर इन्वेस्टिगेट किया जाता है। और टीम लेवल आउटकम कौन सी है कि टीम के अंदर कोहेरेंस कितनी है, ठीक है। कोहेरेंस का मतलब ये है कि वो आपस में किस तरीके से मिल बैठ के काम करते हैं, और उनका अपना कम्युनिकेशन लेवल क्या है, ठीक है, और टीम प्रोसेस किस तरीके से काम कर रहे हैं। जबकि जो डीप लेवल एट्रीब्यूट्स हैं गोल्स और वैल्यूज के हिसाब से, फिर वहाँ हम एक टीम के अंदर लोगों को जो है एक टीम मेंबर को उनकी गोल्स और वैल्यूज के हिसाब से मेयर करते हैं, और फिर हम उसको चेक करते हैं कि आया इसकी वैल्यूज और इसके गोल्स जो हैं वो दूसरी टीम के गोल्स और वैल्यूज के साथ मैच करते हैं या नहीं करते। मिसाल के तौर पर आप एक एग्जाम्पल ले लें कि अगर एक टीम है और उस टीम के जैसे क्रिकेट टीम है, तो क्रिकेट टीम में अगर एक बंदा हर बंदा अगर चाहे कि जी मैंने ये मैच जीतना है, तो आप समझें कि सारे बंदों के जो गोल्स हैं वो एक एक पेज पे आ गए। मगर उसमें से अगर खुदा न खासा कुछ लोग ऐसे कहते हैं कि जी वो मैच जीतने की उनकी ख्वाहिश नहीं है, तो आप समझें कि वो फिर वो बंदा जो है वो उस टीम के गोल्स एंड वैल्यू के साथ फिट नहीं है, मैच नहीं कर रहा, ठीक है। तो आपने देखा होगा कि मुख्तलिफ टीम्स के अंदर लोग जो हैं वो ऐसी एक्टिविटीज में इन्वॉल्व हो जाते हैं जो कि उस टीम की गोल्स और टीम की वैल्यूज़ के साथ जो है वो मैच नहीं करती या उनके अगेंस्ट होती हैं। मिसाल के तौर पर जो है वो क्या नाम है मैच फिक्सिंग वगैरह और इस तरह की एक्टिविटीज में इन्वॉल्व हो जाते हैं, जो कि बुनियादी तौर पर एक टीम पर्सन टीम फिट के अगेंस्ट है, सही है। और पर्सन सुपरवाइजर फिट क्या है कि पर्सन सुपरवाइजर फिट रेफरेंस टू द मैच बिटवीन एम्प्लाइज करेक्टरिस्टिक्स एंड दोज ऑफ देयर सुपरवाइजर्स। बेसिकली सुपरवाइजर्स आर इम्पॉर्टेंट फॉर एम्प्लाइज बिकॉज दे कैन प्रोवाइड रिवार्ड्स एंड कैरियर अपॉर्चुनिटीज। सुपरवाइजर्स कैन ट्रांसमिट ऑर्गेनाइजेशन वैल्यूज टू डेली वर्क एनवायरमेंट एंड दस शेप देयर एम्प्लाइज एनवायरमेंटल एक्सपीरियंसेस थ्रू देयर ओन वैल्यूज एंड एक्शंस। अकॉर्डिंग टू द सिमिलैरिटी अट्रैक्शन हाइपोथेसिस, सिमिलैरिटी विद द सुपरवाइजर्स फॉस्टर्स फीलिंग्स ऑफ द इंक्लूजन एंड सर्टेनिटी एंड हाई लीडर मेंबर एक्सटेंड इंटरेस्ट इन द सुपरवाइजर। ओके, अब दूसरी जो बात है वो है पर्सन सुपरवाइजर फिट की, ठीक है। पर्सन सुपरवाइजर फिट से क्या मुराद है कि एक बंदा जो है वो एक एम्प्लॉई की जो करेक्टरिस्टिक्स हैं वो सुपरवाइजर के करेक्टरिस्टिक्स के साथ मैच करते हैं, ठीक है। यानी आप जो हैं अपने लीडर्स की जो स्ट्रेटेजिक ऑब्जेक्टिव्स हैं या उसकी जो जो गोल अचीवमेंट के हवाले से जो रिक्वायरमेंट्स हैं उसके साथ मैच करें, ठीक है। अब देखिए बुनियादी तौर पर लोग क्यों ये फिट क्रिएट करना चाहते हैं, लोग क्यों अपने सुपरवाइजर की एक्सपेक्टेशन को मीट करना चाहते हैं, क्योंकि सुपरवाइजर्स के पास पावर होते हैं। सुपरवाइजर्स कैन प्रोवाइड यू द रिवार्ड्स, सुपरवाइजर्स कैन प्रोवाइड यू द ग्रेटर सपोर्ट व्हिच कैन हेल्प यू इन द प्रमोशंस एटसेट्रा। ओके, सो पीपल वांट टू क्रिएट अ मैच, पीपल वांट टू क्रिएट अ फिट बिटवीन व्हाट देयर सुपरवाइजर रिक्वायर एंड व्हाट दे हैव व्हाट स्किल्स और व्हाट यू नो द कैरेक्टरिस्टिक्स दे पजेस। ओके, तो ये एक सबसे अच्छी चीज़ है कि अगर आप
जो है समझे कि सुपरवाइजर के साथ फिट डेवलप कर लेते हैं, तो देन यू फील फीलिंग यू फील मतलब इनसाइडर स्टेटस, ओके, यू फील दैट यू आर इंक्लूडेड इन द टीम, यू यू बिलोंग टू द कोर टीम, ओके। अगर आपके बॉस के साथ ताल्लुकात अच्छे हैं और बॉस की कागजों में आप बड़े अच्छे हो गए, तो इसका मतलब ये है कि आप उस कोर टीम का हिस्सा बन गए। फिर जो एक दूसरी थ्योरी है लीडर मेंबर एक्सचेंज की, लीडर मेंबर एक्सचेंज जो है इट शोज द डिग्री टू विच एंड लीडर एंड मेंबर हैव कार्डियल रिलेशनशिप, ओके, द एक्सचेंज रिलेशनशिप एंड दे हैव द हायर लेवल ऑफ द कम्युनिकेशन। अगर एक्सचेंज रिलेशनशिप पे भी वो हाई होगा और बुनियादी तौर पर जो है सुपरवाइजर को जो ट्रस्ट इन सुपरवाइजर की एक कंडीशन है, इसके तहत एम्प्लॉय जो है वो सुपरवाइजर के ऊपर ट्रस्ट करता है। तो आप ट्रस्ट तब करते हैं जब आप उसके साथ मैच करते हैं, जब आप उसके साथ आप उसके गोल्स के साथ मैच करते हैं, जब आप उसकी एक्सपेक्टेशन को बीट कर रहे हैं, तो फिर आपके जो लेवल ऑफ अनसर्टेनिटी है वो रिमूव हो जाती है, लेवल ऑफ फियर जो है वो रिमूव हो जाता है। तो जब फियर एंड अनसर्टेनिटी रिमूव हो जाती है तो क्या हो जाता है, ट्रस्ट जो है वो डेवलप होता है। सो फिट फाइंडिंग्स को अगर हम थोड़ा सा यहाँ पे जो है वो समराइज करें, तो यू वी मस्ट अंडरस्टैंड दैट द फिट रिसर्च सीम टू सपोर्ट द कंटेंशंस दैट इंडिविजुअल स्ट्राइव्स टुवर्ड फिट एंड फिट इज एसोसिएटेड विद पॉजिटिव आउटकम, ओके। सो बेसिक पॉइंट इज बुनियादी तौर पर जो है वो ये है कि लोग जो क्या करते हैं, कोशिश करते हैं कि फिट क्रिएट करें। देखो वो चाहते हैं कि इनके जो स्किल्स हैं वो ऑर्गेनाइजेशन रिक्वायरमेंट के साथ मैच करें, ठीक है। और दूसरी जो बात है वो ये है कि जब इस किस्म का फिट डेवलप हो जाता है तो इट रिजल्ट्स इन पॉजिटिव इंडिविजुअल आउटकम्स। तो व्हाट आर द इंडिविजुअल आउटकम्स, इंडिविजुअल आउटकम्स कैन बी मेजर्ड इन टू कंडीशंस, आइदर इन द फॉर्म ऑफ द एटीट्यूड और इन द फॉर्म ऑफ द बिहेवियर, ओके। सो एटीट्यूड मीन्स द सेटिस्फेक्शन, से फॉर द जॉब सेटिस्फेक्शन, ओके, आर द कमिटमेंट। सो दीज आर द मेजर एटीट्यूड्स which are organizationally required and measured, and they also can achieve the behavioral outcomes, okay. So what are the behavioral outcomes? The performance level outcome and the turnover attention intention and the job choice. So iska maqsad ye hua ki jab fit create hota hai to attitude jo hai uske sath fit ki jo perception hai wo zyada strongly related hoti hai, जबकि थोड़ा सा मॉडरेटली रिलेटेड होती है बिहेवियरल आउटकम के साथ, जिसमें परफॉर्मेंस और टर्नओवर है। परफॉर्मेंस का मतलब क्या है कि आपकी टास्क परफॉर्मेंस बेहतर हो जाती है, यानी आपकी जो फाइनेंशियल परफॉर्मेंस है, नॉन फाइनेंशियल परफॉर्मेंस है, वो बेहतर हो जाती है। और टर्नओवर जो है वो है कि आपका एम्प्लॉय विथड्रॉल इन द ऑर्गेनाइजेशन। तो अगर एक बंदा जॉब के साथ फिट होगा या ऑर्गेनाइजेशन के साथ फिट होगा और पर्सन सुपरवाइजर फिट पे हाई होगा, तो इट इज लेस लाइकली दैट दैट पर्सन विल बी विलिंग टू लीव द ऑर्गेनाइजेशन, ओके। द स्ट्रेंथ ऑफ फिट आउटकम रिलेशनशिप वेरीज बाय फिट डोमेन। जिस तरह फिट डोमेन की बात यह है कि वो पर्सन जॉब फिट और पर्सन इन्वायरमेंट फिट और पर्सन ऑर्गेनाइजेशन फिट के हिसाब से वेरी करती है। और पर्सन जॉब फिट रिलेट्स मोस्ट स्ट्रांगली टू जॉब सेटिस्फेक्शन, कैरियर सेटिस्फेक्शन एंड ऑक्यूपेशनल कमिटमेंट। इसका मतलब ये होगा पर्सन जॉब फिट जो है वो बुनियादी तौर पर एटीट्यूड्स को डेवलप करता है, एंड पर्सन ऑर्गेनाइजेशन फिट रिलेट मोस्ट स्ट्रांगली टू ऑर्गेनाइजेशन कमिटमेंट आइडेंटिफिकेशन एंड परसीव सपोर्ट। व्हेन यू आर हाई ऑन द परसीव्ड ऑर्गेनाइजेशनल फिट, यू आर हाई ऑन द ऑर्गेनाइजेशन कमिटमेंट, इट मीन्स यू आर मोर कमिटेड टू योर ऑर्गेनाइजेशन एंड यू डेवलप सेंस ऑफ आइडेंटिफिकेशन विद द ऑर्गेनाइजेशन। तो व्हाट इज द आइडेंटिफिकेशन, सेंस ऑफ आइडेंटिफिकेशन, sense of identification is the feeling of inclusiveness, okay, and feeling of ownership, theek hai। to aap ye identification develop karte hain, iska matlab hai ki ek aapki uske sath jo hai mutabiqat ho jati hai, aap samajhte hain ki ji main is organization ke sath match karta hu aur main is organization se relate karta hu aur organization aur mere andar mein koi jo hai wo difference nahi hai, mujhe koi ek aligned nahi treat kar rahe, mujhe koi gair ke taur par treat nahi kar rahe। And you also are high on the perceived support, organizational support basically, okay, you think that organization is supporting you in terms of providing the rewards, in terms of providing the some other career related opportunities or the promotional related opportunities,
And the third fit domain is the person team fit, and that relates particularly strongly to attitudes toward peers. Person supervisor fit relates most strongly to attitudes regarding the supervisors. Okay, so the fit findings क्या कहते हैं बुनियादी तौर पर, यदि fit अगर high होगा तो attitude high होगा, ठीक है? Attitude कौन से हैं, satisfaction और commitment वगैरह, और अगर fit high होगा तो जो है वो उसका थोड़ा बहुत impact जो है वो बिहेवियरल आउटकम्स के ऊपर भी होगा, जिसमें परफॉर्मेंस वगैरह की बात हुई। और हमने दूसरी जो बात की वो ये कि यदि जो फिट का जो इम्पैक्ट है ये फिट के डोमेन के साथ जो है वो वेरी करता है, और फिट के डोमेन हमने कौन सी स्टडी की, चार स्टडी किए, और पर्सन जॉब फिट, पर्सन ऑर्गेनाइजेशन फिट, पर्सन टीम फिट और पर्सन सुपरवाइजर फिट। जो पर्सन जॉब फिट है वो जॉब सेटिस्फेक्शन, कैरियर सेटिस्फेक्शन, ऑक्यूपेशनल कमिटमेंट के साथ मैच करता है, रिलेट करता है, और पर्सन ऑर्गेनाइजेशन फिट जो है वो ऑर्गेनाइजेशन कमिटमेंट, ऑर्गेनाइजेशन आइडेंटिफिकेशन एंड परसीव्ड ऑर्गेनाइजेशन सपोर्ट के साथ मैच करता है या रिलेट करता है, और पर्सन टीम फिट जो है वो कोवर्कर सपोर्ट और पीयर सपोर्ट उसके साथ जो है वो रिलेट करता है, और पर्सन सुपरवाइजर फिट जो है वो रिलेशनशिप विद द सुपरवाइजर और ट्रस्ट इन द सुपरवाइजर और लीडर मेंबर एक्सचेंज के साथ मैच करता है। ये वो वेरिएबल है जो हमने ऑर्गेनाइजेशन स्टडीज में हम बुनियादी तौर पर जो है वो स्टडी करते हैं और देखते हैं कि जो कि इंडिविजुअल लेवल पे होते हैं, टीम लेवल पे होते हैं, ग्रुप लेवल पे होते हैं या ऑर्गेनाइजेशनल लेवल पे होते हैं, जिनको हम आमतौर पर स्टडी भी करते हैं और जिनको हम इंक्रीज करना चाहते हैं, या जो ऑर्गेनाइजेशन की डिजायर नहीं है हम उन्हें डिक्रीज करना चाहते हैं, जिस तरह के टर्न ओवर इंटेंशन वगैरह है, ठीक है? तो इसका मकसद ये हुआ कि पर्सन जो जो फिट थ्योरीज हैं जिसमें हमने चार डोमेन पढ़े वो काफ़ी इम्पोर्टेंट हैं जब आप जो बिहेवियर्स हैं रिक्वायर करना चाहते हैं, क्योंकि बेसिक जिस तरह मैंने कहा कि ऑब्जेक्टिव जो है एचआरएम का क्या है कि टू प्रोड्यूस ऑर्गेनाइजेशनली रिक्वायर्ड एटीट्यूड एंड बिहेवियर्स, ओके? सो दिस इज ओनली पॉसिबल व्हेन यू हायर द पीपल हु यू नो द हु डिस्प्ले द ग्रेटर फिट अक्रॉस different fit domains, okay? So how these fit theories relate to the recruitment, next slides will discuss this aspect, okay? The application of perceived organization fit to recruitment and selection has emerged from the work of Schindler, and that is basically the ASA model, attraction, selection and iteration, okay? He proposed that the attraction to, selection into, and remaining in an organization are determined by the perceived similarity between the person and his or her work environment. Say, for example, perceived organization fit. Specifically, individuals estimate the match between their personality, attitudes, and values, and the organization's values, goals, structures, processes, and culture. Okay. The studies have shown that the perceived organization fit influence attraction to an organization, job acceptance intention and the hiring recommendation. So this model is basically a study to know how the fit theories are important to attract the right employees and help select them and maintain the employment relationship with them, okay? So at these three stages, this model help us to apply fit theories on these three stages of employment relationship. That is attraction, selection, and iteration. This is the findings of another study which I will provide you in the references. A longitudinal field study examined the relationship between the perceived person job fit and perceived organizational fit. And organization attraction, intention to accept a job offer and actual job offer to see it. So this basically this study collected data from graduates who were applying for a job, and a total of 193 respondents were there and who participated in that study. During and at the end of the selection and they collected data during the selection process, at the end of the selection process,
एंड आफ्टर द जॉब एक्सेप्टेंसी, उन्होंने जो डेटा कलेक्ट किए उन्होंने एक टाइम पे कलेक्ट नहीं किए, ठीक है, उन्होंने पूरे प्रोसेस के दौरान कलेक्ट किए वो डेटा जो है, उन्होंने यानी कि सिलेक्शन के प्रोसेस के दौरान भी कलेक्ट की और जब सिलेक्शन प्रोसेस खत्म हुआ तब भी डेटा उन्होंने कलेक्ट की, और जो एक्सेप्टेंस मतलब ऑफर जब उनको ऑर्डर मिला, ऑफर ऑर्डर मिला तब भी उन्होंने उससे डेटा जो है वो ये कलेक्ट की और फिर थ्योरी से रिलेटेड, ठीक है। लैंगिट्यूडनल स्टडी वो होती है जिसके अंदर आप मुख्तलिफ किस्म के आप मुख्तलिफ डेटा पॉइंट्स के मुताबिक मुख्तलिफ टाइम पॉइंट्स पे आप लोग उसे डेटा कलेक्ट करते हैं, ठीक है। और उसके मुकाबले में जो क्रॉस सेक्शनल स्टडी होती है वो स्टडी होती है जिसमें आप अपने सैंपल से एक टाइम पे ही डेटा कलेक्ट करते हैं और उसी टाइम पे ही आप एनालाइज करते हैं, यानी एक सेट आप जो है आपके पास डेटा का होता है, ठीक है। तो इसके एग्जांपल यूँ आप ले लें क्योंकि आप यहाँ पे नई चीज़ें हैं, थोड़ी सी आपने अभी रिसर्च नहीं पढ़ी। तो मिसाल के तौर पर अगर हम ये चाहते हैं कि जो एंट्री टेस्ट है वो उसका जो है स्टूडेंट की परफॉर्मेंस पे किस तरह वो असरअंदाज होता है या एंट्री टेस्ट के रिजल्ट, ठीक है। तो आप ये समझें कि आप एक तो आप एंट्री टेस्ट के रिजल्ट ले लें और फिर बाद में आप जो है वो एक सेमेस्टर के बाद डेटा ले लें, फिर दूसरे सेमेस्टर के बाद ले लें, फिर तीसरे सेमेस्टर के बाद ले लें, तो ये एक किस्म की जो है लॉन्गिट्यूडनल स्टडी है। और अगर किसी एक ऐसे मौजू पर हम एक ही टाइम पे डेटा स्टूडेंट से कलेक्ट कर लें और उसको उसी वक्त एनालाइज करें तो वो एक क्रॉस सेक्शनल स्टडी जो है वो हो सकती है। Findings of this study showed support for the hypothesis that perception of perceived job and perceived organization fit influence attraction at different stages of selection. Okay, and whereas the second hypothesis that relationship between perception of PJ and PO fit and intention to accept a job offer are mediated by organizational attraction was partially supported. Okay, so बुनियादी तौर पर इस theory का क्या था कि ये perceived job fit जो है और परसीव्ड ऑर्गेनाइजेशन फिट की जो है वो उसमें क्या है कि ये अगर आप कहते हैं कि जी जो है इसकी जो परसेप्शन है उसने मुख्तलिफ सिलेक्शन प्रोसेस जिस प्रोसेस पर वो असरअंदाज हुई है, सही है, मगर एक चीज़ ये है कि उसके अंदर भी जो ज़्यादा जो रोल रहा वो किसका था, कि सिर्फ इस परसेप्शन का नहीं था कि परसीव्ड जॉब फिट या ऑर्गेनाइजेशन फिट की, मगर ऑर्गेनाइजेशन की जो अपनी अट्रैक्शन की जो फीलिंग है, यानी जिस तरह कारपोरेट रेपुटेशन आप कह दें या ऑर्गेनाइजेशन का अपनी जो एक उसका जो इमेज है उसका एक इंतहाई अहम रोल रहा ये जो है परसीव्ड जॉब फिट की परसेप्शन और जो है एक्सेप्टेंस डिसीजन के ऊपर, ठीक है। एक और जो थ्योरी है उसने कॉन्सेप्ट जो है वो इंट्रोड्यूस कराया perceived organization ethical fit ka, theek hai, and what is its impact on employee attraction and retention. So fit inki jo char proposition thi main yahan se share karta hu briefly. Pehli proposition ye thi ke fit between individual and individual ethical orientation and corporate ethical orientation generate positive attitudes and behaviors among potential recruits. Dusri jo proposition thi ke misfit between individual ethical orientation and corporate ethical orientation generate negative attitudes and behaviors among potential recruits, ठीक है। और जो तीसरी थी कि fit between individual ethical orientation and organization ethical climates generate positive attitudes and behavior in employees. और जो fourth थी वो थी कि misfits between individual ethical orientations and organizational ethical climates generate negative attitudes and behaviors in employees. इन्होंने एक चीज़ ये की कि इन्होंने जो है वो ethical climates के से related जो है वो fit को identify किया और उसको उसके ऊपर जो है वो इन्होंने काम किया और उन्होंने कहा कि एक बंदा जो है अगर ethical orientation पे high है, ठीक है, तो वो उस organization को ज़्यादा focus करेगा जिस organization की जो जो organization एथिकल रेपुटेशन पे हाई होगी। मिसाल के तौर पर कुछ लोग ऐसे हैं जो समझते हैं, मिसाल एक मैं एग्जांपल दे रहा हूँ कि कुछ लोग समझते हैं कि जो है वो बैंकिंग की जो जॉब है वो उनके वैल्यूज़ के साथ मैच नहीं करती, ठीक है, क्योंकि बैंकिंग जो है वो इट इन्वॉल्व्स बेसिकली द इंटरेस्ट रिलेटेड ट्रांजेक्शन, ओके, एंड दे डोंट लाइक द इंटरेस्ट, सो दे बेसिकली डोंट लाइक
टू ज्वाइन द बैंक्स, ओके। यानी एक लिहाज से वो कहते हैं कि उनकी जो एथिकल वैल्यूज हैं वो, या एथिकल ओरिएंटेशन जो है वो एक लेवल की है, सही या गलत मगर एक लेवल की है। और एक ऑर्गेनाइजेशन से फॉर एग्जाम्पल बैंक, उसकी एथिकल जो रेपुटेशन है उसको वो अलग से मैयर करते हैं, और जब उनके दरमियान में वो फिट क्रिएट नहीं कर पाते तो वो उसको ज्वाइन नहीं करते, ठीक है। तो ये एक लिहाज से कि बाज़ बाज़ लोग जो हैं किसी ऑर्गेनाइजेशन को ज्वाइन करने या ना ज्वाइन करने का जो फैसला है वो अपनी एथिकल ओरिएंटेशन और ऑर्गेनाइजेशन की जो एथिकल ओरिएंटेशन के ऊपर जो रेपुटेशन है उसके साथ भी मैच करना चाहते होते हैं, ठीक है। क्योंकि आप बाज़ ऑर्गेनाइजेशन को ज्वाइन नहीं करेंगे, ठीक है। बाज़ बाज़ हमारे यहाँ ख़वातीन एनजीओ सेक्टर को ज्वाइन नहीं करती, ठीक है। वो कहती हैं कि वहाँ का जो माहौल है वो हमारी वैल्यू सिस्टम के साथ मैच नहीं करता, तो लिहाजा वो वहाँ ज्वाइन नहीं करते, ठीक है। या इस तरीके से बहुत सी जो ऑर्गेनाइजेशन है जिनके साथ एक बंदा ज्वाइन करता है जबकि दूसरा बंदा वो ज्वाइन नहीं करता, क्योंकि उसकी कंसिडरेशन जो एथिकल लेवल के हैं वो अलग हैं और ऑर्गेनाइजेशन की उस लेवल पे जो जो रेपुटेशन है वो अलग हो सकती है, ठीक है। तो हम ये बात करेंगे कि व्हाट रिक्रूटर्स शुड डू, ओके। सो व्हाट रिक्रूटर्स शुड डू, there are some guidelines for the recruiters to follow in order to apply the good practices and to find out the right person for the right job. Recruiters should increase the potential candidate's familiarity with the organization by disseminating the right information about the organization, okay. bunyadi taur par jo hai role kya hai ki log jo hain wo baaz baat ek research kuch batati hai ki log jo hain जब एक पर्सन ऑर्गेनाइजेशन फिट के हवाले से वो अपने आप को किसी ऑर्गेनाइजेशन के साथ जो है वो बेहतर फिट के तौर पर जो है वो असेस नहीं कर पाते, उसकी रीज़न मुख्तलिफ हो सकती है। हो सकता है कि जो कैंडिडेट है उसके उसको ऑर्गेनाइजेशन के बारे में ज़्यादा पता ना हो, ठीक है। मिसाल के तौर पर आप एक ऑर्गेनाइजेशन को ज्वाइन करना चाहते हैं तो आपके पास सोर्स जो है वो सिर्फ वो एडवर्टाइजमेंट हो या वेबसाइट हो, तो उससे भी आपको ऑर्गेनाइजेशन के बारे में पूरा जो है वो पता नहीं मिल सकता, ठीक है। और दूसरी तरफ अगर आप जो है वो मल्टीपल सोर्सेज ऑफ इंफॉर्मेशन चूज़ करते हैं, एनालाइज करते हैं, तब तो आप एक ऑर्गेनाइजेशन के बारे में एक ट्रू पिक्चर जो है वो, या नियरली ट्रू पिक्चर जो है वो आइडेंटिफाई कर सकते हैं, ठीक है। और बाज़ औक़ात बाज़ ऑर्गेनाइजेशन की इंफॉर्मेशन जो है वो ज़्यादा मौजूद नहीं होती, या वो जो है वो सिर्फ पॉजिटिव इंफॉर्मेशन जो है वो शेयर करते हैं, या एट द टाइम ऑफ द सिलेक्शन प्रोसीजर वो इंफॉर्मेशन जो ज़्यादा पॉजिटिव और ज़्यादा फेवरेबल शेयर करते हैं, और जबकि जब एक बंदा ज्वाइन कर लेता है तो उसके बाद जो है वो वहाँ पे उसको कुछ डिस्टॉर्शन महसूस होती है, तो भी उसकी जो है वो पर्सन ऑर्गेनाइजेशन फिट के हवाले से जो उसकी परसेप्शन थी वो डिस्टॉर्ट होती है, ठीक है। तो होना क्या चाहिए कि आपको एक इंफॉर्मेशन डिसमिनेशन जो है वो इस लेवल की करनी चाहिए कि लोग जो हैं जब आपको ज्वाइन करना चाहते हैं जो पोटेंशियल कैंडिडेट्स हैं, एट द टाइम ऑफ द अप्लाइंग फॉर द ऑर्गेनाइजेशन दे मस्ट बी इन अ पोजीशन टू असेस द ऑर्गेनाइजेशनल कैरेक्टरिस्टिक्स ट्रूली एंड रियलिस्टिकली, ओके, इन ऑर्डर टू डेवलप देयर यू नो द पर्सन ऑर्गेनाइजेशन फिट मोर एक्यूरेटली, ओके। देन यू हैव टू मैनेज द कॉर्पोरेट रेपुटेशन। Yes, as we discussed earlier, the corporate reputation is much more important. यानी कि ऑर्गेनाइजेशन की जो अपनी एक रेपुटेशन है या उसके बारे में जो उसका इमेज है लोगों के अंदर, वो भी ज़्यादा जो है वो मतलब असरअंदाज होता है लोगों की परसेप्शन के ऊपर, ठीक है। तो उसको मैनेज करने से मुराद क्या है कि यकीनन आप ऐसी एक्टिविटीज़ जो हैं उनको अवॉइड करें जिससे रेपुटेशन जो है वो डिस्टॉर्ट होती हो, डैमेज होती हो, और ऐसी एक्टिविटीज़ को आप फॉलो करें जिस तरह कॉरपोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी है, यानी आप कुछ ऐसी एक्टिविटीज़ में इन्वॉल्व हों जिससे लोगों की हेल्प होती हो और सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी जाहिर होती हो, या आप कम्युनिटी सर्विसेज में इंगेज हों, इससे भी जो है वो ऑर्गेनाइजेशन की जो रेपुटेशन है वो बेहतर होती है। तो जब ऑर्गेनाइजेशन की रेपुटेशन बेहतर होगी तो लोग जो हैं वो ज़्यादा उसकी तरफ अट्रैक्ट होंगे, और फिर अपने आप को जो है वो कोशिश करेंगे कि अपने आप को चेंज करें। क्योंकि एक यहाँ पे कॉन्सेप्ट हमने डिस्कस नहीं किया, वो है जॉब क्राफ्टिंग का। जॉब क्राफ्टिंग एक ऐसा
बिहेवियर है जो कि एम्प्लाइज जो है वो फॉलो करते हैं। इसका मतलब यह है कि वो अपने अपनी आपको चेंजिंग एनवायरनमेंट के हिसाब से अपने आप को चेंज करते हैं, ठीक है। यानी अगर ऑर्गेनाइजेशन की रिक्वायरमेंट चेंज हो गई वो अपने आप को चेंज करते हैं, ठीक है। मिसाल के तौर पर एक बंदे की जैसे हमारी रूटीन क्या थी कि हम जो है वो पहले अगर लॉकडाउन से पहले या इस कोविड पेंडेमिक से पहले हमारी रूटीन्स डिफरेंट थी, हमारा जो है वो काम करने का तरीक़ेकार अलग था, ठीक है। जब नई कंडीशंस क्रिएट हो गई तो न्यू कंडीशंस जो है वो हमारे ऊपर जो है वो लागू हो गई और नई रिक्वायरमेंट हमारे लिए डेवलप हो गई। तो अभी देखें कि कुछ लोग ऐसे हैं जिन्होंने इन रिक्वायरमेंट्स के ऊपर फौरी तौर पर रिस्पॉन्ड किया, अपने आप को एडजस्ट किया और न्यू कंडीशंस के मुताबिक अपने आप को फिट करने की कोशिश की, ठीक है। इसका मतलब है ये जो अमल है जिस अमल से हम गुजरते हैं ये जॉब क्राफ्टिंग का है। ये सेम सिर्फ हमारा नहीं आपका भी है, ठीक है। आप भी अपने आप को इस जॉब क्राफ्टिंग के मरहले से गुजार रहे हैं, ठीक है, कि आप अपने आप को एडजस्ट कर रहे हैं न्यू कंडीशन के हिसाब से। तो ये एक ऐसा अमल है जिस अमल से आपके एम्प्लॉज गुजरते हैं, क्योंकि ऑर्गेनाइजेशन बुनियादी तौर पर डायनामिक्स हैं, ठीक है, वो चेंज होती रहती है, उनका एनवायरमेंट जो है वो चेंज होता रहता है। तो फिर लोग जो है वो करते हैं अपने आप को तब्दील करते रहते हैं, ठीक है। तो यकीनन ऑर्गेनाइजेशन को भी चाहिए कि वो अपने आप को भी अगर जो जिस तरह चेंज होती है तो अपनी रेपुटेशन को जो है वो भी मैनेज करें, ठीक है। उसके बाद डिजाइनिंग जॉब डिस्क्रिप्शन एंड स्पेसिफिकेशन दैट बेटर रिफ्लेक्ट एबिलिटीज एंड नीड्स एंड डिमांड्स एंड सप्लाईज ऑफ द जॉब। यानी आप हमारा जो काम है एज ए रिक्रूटर वो क्या होगा कि वी हैव टू डेवलप जॉब डिस्क्रिप्शन एंड स्पेसिफिकेशन एंड दो जॉब डिस्क्रिप्शन एंड स्पेसिफिकेशन मस्ट रिफ्लेक्ट आवर रिक्वायरमेंट आवर ह्यूमन रिक्वायरमेंट रिगार्डिंग द एबिलिटीज एंड रिगार्डिंग द नीड्स, ओके। एंड वी मस्ट आल्सो क्लियरली डिमॉन्स्ट्रेट व्हाट वी डिमांड एंड व्हाट आर ऑफरिंग व्हिच वी आर प्रोवाइडिंग in terms of the supply say the rewards career opportunities and the benefits and the compensation etc, okay। so the job description and job specification jo hai kyunki baad baad it is the only source which you know the candidates use to assess what they can get from the organizations and they this is the only source in which they assess them their पर्सन जॉब फिट, ओके। तो इसलिए एक ऐसा टूल है इसको आपने सबसे ज़्यादा बेहतर बनाना है कि जिसके तहत लोग अपनी एबिलिटीज़ को भी असेस कर सकें। मिसाल के तौर पर आप अगर स्पेसिफिकेशन में लिख लेते हैं कि लोगों के लिए एजुकेशनल रिक्वायरमेंट ये होगी और दूसरे स्किल्स ये होंगे ये होंगे, तो बंदा समझेगा कि आया उसके साथ अच्छा। पर्सनैलिटी रिक्वायरमेंट भी आप लिख लेते हैं और आप जॉब के इन्वायरमेंट को उसकी कंडीशन को उसकी डिफ़िकल्टी लेवल को और उसकी डिमांडिंग कंडीशन को चैलेंजेस को, ठीक है, वो भी अगर आप नोट कर लेते हैं शो कर लेते हैं तो बंदा जो है वो इजीली अंडरस्टैंड कर सकता है कि आया वो अपने आप को इस ऑर्गेनाइजेशन के लिए फिट समझ रहा है या नहीं समझ रहा, सही है। तो ये पर्सन जॉब फिट में सपोर्ट करने के लिए हमें हमारी जो जॉब डिस्क्रिप्शन है स्पेसिफिकेशन है उनको हमें केयरफुली क्राफ्ट करना पड़ेगा और तेजी से बनाना पड़ेगा। देन वी हैव टू इंटीग्रेट द जॉब एनालिसिस एंड ऑर्गेनाइजेशन नीड असेसमेंट टू डिटरमिन द एटीट्यूड्स एंड कॉम्पिटेंसीज नेसेसरी फॉर इफेक्टिवनेस इन द जॉब as well as for the effective group and organizational functioning, okay। sirf job analysis tak mehdood nahi rehna magar organizational need assessment jo hai usko aur job analysis ke procedure ko humne integrate karna taaki hum wo attribute aur competencies jo hai jo human requirement of the job hai unko behtar tarike se hum manage kar sake aur behtar tarike se hum display kar sake aur jo ke hamare liye hamari organization ki performance ko behtar bana sake। Then we have to develop a match between the cases and job characteristics. Okay. Again, we have to develop. We have to identify what are the characteristics of the job and what exactly are required in terms of the knowledge, skills, and attitude of the employees. Okay. And for the better retention, we have to increase the PO fit, PS fit, and the PG fit. Okay. So, ये सिर्फ यहाँ पे PO fit और ये जो fit theories हैं. ये सिर्फ रिक्रूटमेंट सिलेक्शन तक एंड नहीं हो जाती, वी हैव टू अप्लाई इट इन अनदर यू नो द एस्पेक्ट दैट इज द रिटेंशन, ओके। क्योंकि रिटेंशन इज मच मोर इम्पॉर्टेंट फॉर द ऑर्गेनाइजेशन। अगर आप की रिटेंशनल स्ट्रेटजीज जो है वो बेहतर नहीं है तो इसका मतलब है कि इट विल क्रिएट
more burden for the recruitment and selection procedure. Okay, so we as a recruiter, we have to to develop our recruitment and selection in a way that it promotes, it fosters, it enhances the retention. Okay, because if in any case our recruitment and selection procedures yields the outcomes which are not supportive and which are not conducive for the employee retention, and employee withdraw and employee leave the organization, it means our HR cost will increase. Okay, and we have to repeat our recruitment and selection procedure. Okay, so it is much more important. So there are two other researches which I want to share with you. This model, it is a very important model which can be understood, and I will share this paper with you. You have to go through it as an assignment. Okay, so these persons have identified the organization and application perspectives on fit in the selection, and they divided the relevance of fit theories at two levels, pre-hire and the post-hire. Okay, so what is the pre-hire? Pre-hire, in the pre-hire phase, he provided the two perspectives, the applicant perspective and the organizational perspective. Okay, the applicant perspective. Okay, so there are two the perspectives, the applicant perspective and the organization's perspective in the pre-hire phase. Okay, what are the applicant perspective or applicant applicant basically sees his own characteristics. Okay, okay, and some of the applicant's characteristics which also influence the applicant's the pre-entry assessment. Okay, what are those applicant characteristics? There is self-awareness, feedback seeking, self-monitoring, emotional intelligence and the cognitive complexity. Okay, तो सेल्फ अवेयरनेस क्या है कि वो बंदा अपने आप को अपने बारे में अपनी स्ट्रेंथ्स एंड वीकनेसेस के बारे में कितना जानता है. ठीक है, और वो अपनी नॉलेज स्किल्स एंड एटीट्यूड्स के बारे में कितनी उसको अवेयरनेस है, कितनी इंफॉर्मेशन है, और उसकी जो सेल्फ एफिकेसी लेवल है वो कितना है, और उसकी सेल्फ एस्टीम लेवल कितना हाई है. ठीक है, देन फीडबैक सीकिंग एक बिहेवियर है, एक प्रोसीजर है जिसके तहत एक बंदा जो है अपने आप को दूसरों से शेयर करता है अपनी स्किल्स को, अपने करेक्टरिस्टिक्स को, और अपने फ्रेंड से, अपने मेंटोर से, अपने टीचर्स से और अपने दूसरे लोगों से वो अपने बारे में फीडबैक लेता है. ठीक है, यानी अपने फीडबैक सीकिंग जो है, यानी कि अगर एक आप फीडबैक सीकिंग में हाई हैं, इट मीन्स यू कीप ऑन इम्प्रूविंग. ठीक है, इट मीन्स यू वांट टू इम्प्रूव यूर सेल्फ. ओके, तो ये इस चीज़ को जाहिर करता है. और फिर सेल्फ मॉनिटरिंग ये है कि आप अपने आप को एडजस्ट करते हैं, देखते हैं कि आया कितना आप जो है वो फॉलो कर रहे हैं चीज़ों को, कितना नहीं कर रहे हैं. इमोशनल इंटेलिजेंस के आप डिग्री एक्सटेंट टू विच यू रेगुलेट योर इमोशंस. ओके, यू हैव यू कैन अंडरस्टैंड योर इमोशंस एंड यू कैन अंडरस्टैंड द इमोशनल रिक्वायरमेंट ऑफ द जॉब. ओके, एंड कॉग्निटिव कॉम्प्लेक्सिटी, यानी कि आप कितना टेंस जॉब्स को या टेंशंस को या स्ट्रेस एंड स्ट्रेन को कितना आप बर्दाश्त कर सकते हैं. तो अगर आप इस डायमेंशन पे हाई होंगे, इसका मतलब है कि देयर आर लाइकली चांसेस कि यू विल एक्सेप्ट द चैलेंजिंग जॉब्स. ओके, अगर आपकी इमोशनल इंटेलिजेंस हाई है, अगर आप कॉग्निटिव कॉम्प्लेक्सिटी पे हाई है, इसका मतलब है कि आप चैलेंजिंग जॉब्स को ज़्यादा खुशी से भी एक्सेप्ट कर सकते हैं, आप ज़्यादा एडवेंचरस भी हो सकते हैं और ज़्यादा एडवेंचरस को भी आप एक्सेप्ट कर सकते हैं. ठीक है, तो ये चीज़ें मॉडरेट करती हैं हमारे जो एप्लीकेंट है उसकी जो प्री एंट्री असेसमेंट है, यानी उसके ऊपर भी कुछ चीज़ें हैं जो असरदार होती हैं कि उसका सिलेक्शन एक्सपीरियंस, इन्फॉर्मेशन और रियलिस्टिक परफॉर्मेंस, कि वो अगर उसका अपना जो एक्सपीरियंस है सिलेक्शन के दौरान उससे भी उसके अंदाज़ा होगा. ये बेसिकली जो बुनियादी तौर पर जो मॉडल है वो यूज़ होता है कि एक बंदा जो है वो हाउ व्हाट आर दी बेसिकली डिटरमिनेंट्स ऑफ एप्लीकेंट्स डिसीजन टू ज्वाइन द ऑर्गेनाइजेशन. ओके, तो वो सिलेक्शन प्रोसीजर से जिस मरहले से गुजरा होगा, उसका जो एक्सपीरियंस हुआ होगा कि उसने वहाँ पे किस चीज़ को देखा, कि वहाँ उसकी टेस्टिंग में उसकी परफॉर्मेंस क्या थी, सिलेक्शन और उसके इंटरव्यू में उसकी परफॉर्मेंस क्या थी, वर्क सैंपल्स में उसने किस तरह परफॉर्म किया,
ठीक है, ये सारी चीज़ें जो है उसका एक्सपीरियंस जो है वो ये डेवलप करेगा कि आया वो उसका जो पर्सन जॉब फिट है वो कितना है, ठीक है, और वो आया वो जॉब वो कर पाएगा या नहीं कर पाएगा, फिर उसके रिलेटेड उसको इन्फॉर्मेशन कितनी मिलेगी और कितनी वो अपने आपको जो है वो रियलिस्टिक बुनियाद पे वो चेक करता है कि वो उसके साथ मैच करता है या नहीं करता, ठीक है। फिर आप इन सारी चीज़ों के ऊपर एप्लीकेंट जो है वो एक फिट डेवलप करता है, एंसिपेट करता है, अंडरस्टैंड करता है कि आया मैं जो है वो ऑर्गेनाइजेशन के साथ फिट हूँ या नहीं। एक ये हो गया एप्लीकेंट परस्पेक्टिव। मगर बुनियादी तौर पर जो है, क्योंकि डिसीजन जो किसने लेना होता है, सिलेक्शन का डिसीजन ऑर्गेनाइजेशन ने लेना है, तो ऑर्गेनाइजेशन जो है प्री हायर असेसमेंट कैसे करेगी कि वो ऑब्जेक्टिव पीई फिट करती है या परसीव्ड पीई फिट करती है। जो ऑब्जेक्टिव पीई फिट है उसमें वो क्या करते हैं बुनियादी तौर पर, ऑब्जेक्टिव पीई फिट में जिसमें पहले भी मैंने कहा कि वो बुनियादी तौर पर सिर्फ हमारे पास दो डॉक्यूमेंट हैं मेजर, वो हैं जॉब डिस्क्रिप्शन और वो हैं जॉब स्पेसिफिकेशन, जिनको वो एनालाइज करती है, ठीक है। यानी आप जो है जॉब स्पेसिफिकेशन के साथ मैच करते हैं उनके स्किल्स, जॉब स्पेसिफिकेशन में आपने स्किल्स लिखे हुए आप उसके साथ मैच करते हैं, डिस्क्रिप्शन में आपने ड्यूटीज और रिक्वायरमेंट लिखी हुई आप जो है वो बंदों की जो करेक्टर्स उसके साथ मैच करते हैं, ये ऑब्जेक्टिव फिट असेसमेंट है। सब्जेक्टिव फिट असेसमेंट जो है या परसीव्ड फिट असेसमेंट है वो क्या है कि आप खुद जो है वो किस तरीके से वो जो लोग हैं वहाँ पे उनके बारे में एक परसेप्शन डेवलप करते हैं, ठीक है जी। जवाब नेक्स्ट, देर आर बेसिकली फोर चैलेंजेस व्हिच कॉम्प्लीमेंट सॉरी कॉम्प्लिकेट द पी ओ फिट रिजल्ट्स, ओके। फोर चैलेंजेस दैट मेक इट मोर डिफिकल्ट, ओके, आर व्हिच क्रिएट सम कॉम्प्लिकेशंस आर डिफरेंट चैलेंजेस। तो व्हाट आर दोज चैलेंजेस, दिस इज अनदर स्टडी एंड आई विल शेयर दोज रिसर्च पेपर्स विद यू, ओके। नंबर वन थिंग इज द टैक्सोनॉमी चैलेंजेस, टैक्सोनॉमिक चैलेंजेस। पी एंड ओ कैन बी फिट ऑन मैनी एट्रीब्यूट, ओके, देर आर मैनी एट्रीब्यूट विच कैन क्रिएट आइदर अ फिट और मिस फिट। दोज एट्रीब्यूट लेड टू द वैल्यूज, पर्सनैलिटी, ऑर्गेनाइजेशन कल्चर, पर्पजफुल वर्क गोल्स, इंटरेस्ट एट्सेट्रा, ओके। सो बात क्या हुई कि जैसा पहले भी हमने बात की कि बंदे लोग जो हैं वो मुख्तलफ या किसी भी चीज़ के ऊपर आया कुछ ऐसे करेक्टर्स हैं जो कि पर्सनल लेवल के हैं या कुछ ऑर्गेनाइजेशन लेवल के हैं जो कि असरअंदाज होते हैं। जिस तरह हमने कहा यहाँ पे पर्सनल लेवल पे क्या है, एक बंदे की पर्सनलिटी असरअंदाज होती है, ठीक है। यानी एक बंदा पर्सन सुपरवाइजर फिट पे या पर्सन टीम फिट पे इसलिए भी हाई नहीं है कि वो सोशेबल नहीं है, यानी उसके जो पर्सनलिटी करेक्टरिस्टिक्स है उसमें वो क्या है कि वो क्या नाम है, वो एक होती है ना तो क्या है कि एक इंट्रोवर्ट है एक एक्सट्रोवर्ट है, ठीक है। जो एक्सट्रोवर्ट होगा, ठीक है, वो तो यानी एक्सट्रोवर्ट पर्सनालिटी जो है वो सपोर्ट करेगी पर्सन टीम फिट को इंक्रीज करने में या पर्सन सुपरवाइजर फिट को इंक्रीज करने में, सही है। मगर जो इंट्रोवर्ट होगा यानी वो बंदा इतना सोशेबल है ही नहीं, वो बंदा इंटरपर्सनल रिलेशन पर इतना हाई है नहीं, तो डेफिनेटली ही आर शी माइट नाइट बी मीनिंग बेटर इन पर्सन टीम फिट, ओके। तो इस हवाले से कुछ वैल्यूज़ हैं, जिस तरह हमने पहले एथिकल वैल्यूज़ की बात की, ठीक है, कि एक अगर आपकी एथिकल वैल्यूज़ जो हैं और एक ऑर्गेनाइजेशन की एथिकल वैल्यूज़ जो हैं वो मैच नहीं कर रही, तो भी आप उस ऑर्गेनाइजेशन के साथ अपने आप को फिट जो है वो नहीं महसूस करेंगे, ठीक है। जिस तरह मैंने बैंकिंग की एग्जाम्पल दी कि कुछ लोग जो हैं बैंकिंग का जो इन्वायरमेंट है खासतौर पर उनकी जो इंटरेस्ट ट्रांजेक्शन हैं कुछ रिलीजियस लोग उसको पसंद नहीं करते डेफिनेटली, तो हो सकता है कि वो बैंकिंग जॉब को भी पसंद ना करते, ठीक है, ओके। उसके अलावा भी हो सकता है कि जो एक इदारे के अंदर जो वर्क इन्वायरमेंट है और वो भी आपकी जो परसेप्शन से उसके साथ मैच ना करता हो, ठीक है, तो भी आप जो है वो आप अपने आप को उससे पर्सन ऑर्गेनाइजेशन फिट के साथ आपके ऊपर असरअंदाज होता हो, ठीक है। देन नॉमिन चैलेंजेस, पी एंड ई कैन बी फिट टू मैनी अदर टाइप्स ऑफ फिट, ओके। यानी पर्सन एंड एनवायरनमेंट की जो हमने बात की उसमें बहुत सी चीज़ें, जिस तरह पहले भी हम पूरा डिस्कस करके आए हैं,
there are basically many PE domains: person to organization domain, person to vocation, person to job, person to unit or work group, person to individual, say for the supervisor, etc. Okay. Then there are some perceptual challenges. Okay. Because of unfamiliarity between P and O, the given both are motivated to manage and image they present to other. P and O send mixed messages, making it hard to accurately perceive whether they fit. Okay. Say for example, the candidate says information about values and personality, yet also tries to convey an ideal employee image. Okay. And on the other hand, the hiring manager sends information about organizational values and culture, yet also tries to convey an ideal employer image. यानी बुनियादी तौर पर क्या है कि जो पीई फिट की या पीओ फिट की जो बात है कि वो असेसमेंट आइदर वो पर्सपेक्टिव इंडिविजुअल का हो या ऑर्गेनाइजेशन का हो, जैसा हमने पिछली स्लाइड में देख लिया। इनके ऊपर हर बंदे की अपनी परसेप्शन जो है वो भी बहुत सी चीज़ों के ऊपर असरदार से मुतासर होती है। मिसाल के तौर पर हो सकता है कि एक बंदा जिस तरीके की सी वी डिज़ाइन करता है उसमें हमेशा पॉजिटिव चीज़ें रखता है, सही है? यानी वो लोग क्या करते हैं, कोशिश करते हैं कि जिस जॉब के लिए वो अप्लाई कर रहे हैं तो वो सीवी को उस तरीके से डिज़ाइन करें कि एक एम्प्लॉयर जब सीवी देखता है तो उसमें देखता है कि यार ये दिस दैट पर्सन बियर्स फेयर सैंपल ऑफ द करेक्टरिस्टिक्स विच वी रिक्वायर, सो ही आर शी एज एन एम्प्लॉयर रेट्स दैट एम्प्लॉय हाई ऑन द पीई फिट। ओके, मगर उसने क्या किया है, उस बंदे ने यानी कि ऐसी कोशिश की है कि इंफॉर्मेशन को डिस्टॉर्ट किया है, कि डैमेजिंग इन्फॉर्मेशन को उसने छुपाया हुआ हो सकता है और जो पॉजिटिव इन्फॉर्मेशन उसको उसने हाईलाइट करके पेश किया। तो इस तरीके से एक आइडियल एम्प्लॉय इमेज जो है उसने डेवलप करने की कोशिश की है, ठीक है, जो कि वो एक्चुअली नहीं है। बस में आ रही है? तो यही काम आपका एम्प्लॉयर भी कर सकता है। बाज़ औक़ात इदारे क्या करते हैं, अपने आप को बड़ा अच्छा और बड़ा जनाब एम्प्लॉय फ्रेंडली करके पेश करते हैं और जब बंदा जब ज्वाइन करता है तो पता चलता है कि यार ये जो चीज़ें हमने सिलेक्शन प्रोसेस में देखी, जो एडवर्टाइजमेंट में देखी, जो हमने इंटरव्यू में सुनी, यहाँ पर वो चीज़ें नहीं है, ठीक है। तो इसका मतलब ये है कि परसेप्शन डेवलप होने में भी जो इंफॉर्मेशन डिस्टॉर्शन है या इस तरह के दूसरे जो चैलेंजेस हैं वो भी इसके ऊपर असरअंदाज होते हैं और इस मामले को ज़्यादा कॉम्प्लिकेट करते हैं। देन प्रेडिक्टेड चैलेंजेस, डिफरेंट आउटकम्स आर प्रेडिक्टेड बाय रिकरिंग रिक्रूटिंग वर्सेस सिलेक्शन प्रोसेस। ओके, यानी रिक्रूटमेंट के और सिलेक्शन के जो चैलेंजेस हैं वो डिफरेंट हैं। रिक्रूटमेंट क्या करती है, रिक्रूटिंग बेसिकली दिस डज फिटिंग इन आउटकम। ओके, फिटिंग इन रिलाइज ऑन द अट्रैक्शन हाइपोथेसिस। अट्रैक्शन हाइपोथेसिस इट मींस आउटकम्स इंक्लूड इंटेंट टू ज्वाइन, इंटेंट टू स्टे, सेटिस्फेक्शन एंड कमिटमेंट। ओके, तो अट्रैक्शन हाइपोथेसिस से क्या मुराद है कि रिक्रूटमेंट का जो ऑब्जेक्ट होता है कि यू हैव टू अट्रैक्ट द राइट एम्प्लॉइज। ओके, क्योंकि इन रिक्रूटमेंट सेक्शन व्हाट वी डू, वी बेसिकली अट्रैक्ट द एम्प्लॉइज, यानी थ्रू एडवर्टीजमेंट, थ्रू स्क्रीनिंग, थ्रू शॉर्ट लिस्टिंग, ठीक है। हम क्या करते हैं कि हम कहते हैं कि जो हमारे लिए स्ट्रॉन्ग कैंडिडेट हैं, बेहतर कैंडिडेट हैं, हम उनको शॉर्ट लिस्ट करते हैं ना रिक्रूटमेंट के प्रोसीजर में। तो हम बेसिकली फिटिंग इन कर रहे हैं ताकि वो लोग जो हैं ज़्यादा बेहतर लोग हमने सेलेक्ट किए तो वो फिर जो है वो ज्वाइन भी करेंगे और ऑर्गेनाइजेशन के अंदर रहेंगे भी और सेटिस्फाइड होंगे और कमिटेड भी होंगे। जबकि जो सिलेक्शन का जो प्रोसीजर है, सिलेक्शन के अंदर हमने क्या करना होता है, सिलेक्शन में हमने प्रेडिक्शन हाइपोथेसिस को चेक करना है। सिलेक्शन का जो प्रोसीजर हमने उसमें जितने भी टूल हम यूज़ करते हैं, सिलेक्शन के टूल यूज़ करते हैं जिसमें टेस्टिंग हो गई, जिसमें इंटरव्यू हो गया, जिसमें क्या नाम है आपके रेफरेंस चेकिंग हो गई, जिसमें वर्क सैंपल हो गया, सिमुलेशंस हो गई, कंप्यूटराइज टेस्ट हो गए और मुख्तलिफ किस्म के साइकोलॉजिकल और दूसरे जो है फिजिकल टेस्ट हो गए, सारी चीज़ों में हमने क्या करना है, हमने प्रेडिक्शन हाइपोथेसिस को टेस्ट करना है कि जिसमें हमने ये चेक करना है कि आया
इस बंदे के जो स्किल्स एटीट्यूड है, इस बंदे के जो वर्क सैंपल पे परफॉर्मेंस है, इस बंदे की जो जो बिहेवियर्स हैं, आया वो जो सिलेक्शन प्रोसीजर में वो डिस्प्ले कर रहा है, आया वो वर्क प्लेस पे भी वही डिस्प्ले करेगा या नहीं करेगा, प्रोडक्ट करेगा या नहीं करेगा। यहाँ के जो स्कोर है टेस्टिंग के, इंटरव्यू के, ये स्कोर जो है वो परफॉर्मेंस के स्कोर्स के साथ कोरिलेट करेंगे या नहीं करेंगे, उनको प्रोडक्ट करेंगे या नहीं करेंगे। तो हमारा जो बुनियादी तौर पर वहाँ पे जो ऑब्जेक्ट होता है वो प्रोडक्शन हाइपोथेसिस होता है, जिसमें हमने ये देखना होता है कि आया जो जो मतलब ऑर्गेनाइजेशनली रिक्वायर्ड बिहेवियर्स हैं वो हम हासिल कर पाएंगे इन कैंडिडेट से या नहीं, या जो काउंटर प्रोडक्टिव बिहेवियर्स हैं उनको अवॉइड कर पाएंगे या नहीं कर पाएंगे। ठीक है, तो ये चैलेंजेस होते हैं बुनियादी तौर पर उनके यहाँ पे। ठीक है, सो व्हाट आर बेसिकली द रिकमेंडेशन फॉर द प्रैक्टिशनर्स फॉर द रिक्रूटमेंट सिलेक्शन। इन द रिक्रूटमेंट प्रोसीजर यू यू हैव टू हेल्प एप्लीकेंट्स टू फॉर्म एक्यूरेट पीओ फिट परसेप्शन बाय अ फिट चेक। ओके, फॉर एग्जांपल यू हैव टू प्रोवाइड देम to an opportunity to complete an online survey about their values and let them know how well they would likely to fit with the organization based on information they provide. Okay, यानी आप उसमें क्या करते हैं, फिट चेक प्रोवाइड करते हैं, जिसमें आप एक ऑनलाइन सर्वे भी उन्हें दे सकते हैं, जिसमें आप उनको बताएंगे जी आपके क्या वैल्यूज हैं और आपके जो है वो किस किस्म की आपके पास स्किल्स हैं और ऑर्गेनाइजेशन को की रिक्वायरमेंट्स क्या है। ठीक है, ताकि वो अपने आप को उससे असेस कर सके। ठीक है, अगेन प्रोवाइड थारो एंड एक्यूरेट इंफॉर्मेशन अबाउट द ऑर्गेनाइजेशन वैल्यूज कल्चर इन एडिशन टू थारो एंड एक्यूरेट इंफॉर्मेशन अबाउट द जॉब। ओके, यानी दूसरी जो मरला है आप उसमें जो है वो ऑर्गेनाइजेशन के बारे में भी उन्हें प्रोवाइड कर सकते हैं। ठीक है, जिसमें आप ऑर्गेनाइजेशन की जो वैल्यूज हैं, जो कल्चर है उसका, उसके बारे में उनको इन्फॉर्मेशन देते हैं। यानी पहले आप एक सर्वे लें जिसमें उनसे आप उनके अपने वैल्यूज़ के बारे में मालूम करें, और दूसरा आप उनको ऑर्गेनाइजेशन की वैल्यूज़ के बारे में इन्फॉर्मेशन दें। दोनों चीज़ें जब उनके पास आती हैं तो वो उनके लिए असेसमेंट करना और एम्प्लॉयर्स के लिए भी असेसमेंट करना आसान हो जाता है। ठीक है, सेकेंड जो पॉइंट है सिलेक्शन के लिए, यू हैव टू कंडक्ट अ वैलिडिटी स्टडी टू इंश्योर दैट पीओ फिट रिलेट्स टू परफॉर्मेंस। ठीक है, एंड आर टर्न ओवर इन योर ऑर्गेनाइजेशन। ठीक है, एक चीज़ ये हो गया कि आप देखें कि आया आपकी ऑर्गेनाइजेशन के अंदर पर्सन ऑर्गेनाइजेशन फिट जो है वो कितना रिलेट करता है ऑर्गेनाइजेशनल परफॉर्मेंस के हवाले से। एंड देन यू हैव टू अवॉइड ग्लोबल और ओवरऑल असेसमेंट ऑफ फिट व्हिच कैन अलो बायस इनटू द प्रोसेस। इंस्टेड यूटिलाइज बेस्ट प्रैक्टिसेस इन इनकॉर्पोरेटिंग पीओ फिट असेसमेंट इनटू द सिलेक्शन प्रोसेस। यू हैव टू आइडेंटिफाई इंपॉर्टेंट एट्रीब्यूट्स such as personality traits, values and goals through a competency based job analysis, then identify selection methods such as structural interview, question, etc. that will assess those attributes as objectively as possible. A review of purposeful work goals is provided over there. I will share this table with you, and you have to consider other selection methods that might be effective in addition to the structural interview question such as situational judgment test. Okay, the selection ke procedure may be पहले आपने जिस तरह वैलिडेट किया पीओ फिट को, उसके बाद आप ये करें कि आप जो है उसके साथ साथ कुछ और एट्रीब्यूट भी आइडेंटिफाई करें कि अपनी जॉब के लिए लोगों में कौन किस किस किस्म के पर्सनलिटी ट्रेट्स चाहिए, वैल्यूज चाहिए, गोल चाहिए। आया वो पर्सनलिटी ट्रेट्स रिलेवेंट भी हैं आपकी जॉब के लिए या नहीं है, अगर हैं तो वो कौन से हैं। ठीक है, उनके लिए आप जो है वो कॉम्पिटेंसी बेस्ड जॉब एनालिसिस का प्रोसीजर फॉलो करें और कुछ इस किस्म के मेथड जो है वो आप यूटिलाइज करें, जिसमें आपके लिए स्ट्रक्चर इंटरव्यू का जो मेथड होगा ज़्यादा फीजबल होगा, जिसमें आप अपनी जॉब एनालिसिस के पर्सपेक्टिव में एक लिस्ट बनाएं क्वेश्चंस की और फिर लोगों को उसके हिसाब से आप एनालाइज करें और देखें कि वो लोग जो हैं वो आपकी स्पेसिफिकेशन के साथ मैच करते हैं या नहीं मैच करते, पीओ फिट पे कितने हाई हैं या नहीं हैं। ठीक है, आई थिंक दिस इज द लास्ट स्लाइड। तो अगर कोई किसी का क्वेश्चन है तो आप पूछ सकते हैं। ये कुछ थोड़े बहुत मैंने रेफरेंसेस यहाँ पे दिए हैं, आप ये देख लें, मैंने आर्टिकल भी वहाँ वेबसाइट पे पोस्ट कर दूँगा, और अगर किसी के क्वेश्चन है तो पूछ लें, अगर क्वेश्चन नहीं है तो हम एंड करते हैं।